एक सुनसान बस स्टैंड पर कई दिनों से खड़ी एक पुरानी बस में एक नन्ही चिड़िया ने अपना घोंसला बना लिया। उसने उसी घोंसले में अंडे दिए और कुछ ही दिनों में प्यारी चूजे निकल आए। चिड़िया रोज बांस के पेड़ से दाना लाकर अपने बच्चा को खिलाती थी और बहुत खुश रहती थी। एक दिन वो दाना लेने गई, तभी अचानक बस चल पड़ी और दूर चली गई। लौटकर चिड़िया ने देखा कि बस वहाँ नहीं है और वो घबराकर अपने बच्चों को ढूंढने लगी। थककर उदास वो एक बिजली के खंभे पर बैठ गई। कुछ देर बाद वही बस वापस आई। चिड़िया ने राहत की सांस ली और इस बार उसने अपना घोंसला पास के पेड़ पर सुरक्षित जगह बना लिया।